मैं तुम्हें एक ऐसे चूल्हे की कहानी सुनाता हूं जिसने खाने का स्वाद हमेशा के लिए बदल दिया। यह कहानी शुरू हुई जब मिट्टी को आकार दिया गया एक गहरे चूल्हे में, जहां आग सिर्फ ऊपर नहीं अंदर तक जलती थी। फिर इसी आग में पकने लगा खाना, धीरे धीरे अंदर तक। रोटी हो या गोश्त, हर चीज उस आग से एक अलग ही स्वाद लेती थी। वक्त बदला पर यह आग वही रही। आज तंदूरी चिकन और रोटी सबके दिलों पर राज करती है।